हाय गाइस, वेलकम टू टेक गाइड। मैं हूं राकेश। आज हम हमारे कस्टमर्स के लिए एक ग्राफिक पीसी बना रहे हैं। उस ग्राफिक पीसी में हमने क्या क्या कंपोनेंट यूज़ किए हैं जो हम आपको आज बताने वाले हैं। यह है इंटेल की तरफ से आने वाला i9 13 जनरेशन प्रोसेसर 13900K, जो इंटेल की तरफ से फ्लैगशिप प्रोसेसर है। 24 कोर 32 थ्रेड्स एंड 5.80 गीगाहर्ट्ज इसका मैक्स टर्बो स्पीड है। सेकेंड कंपोनेंट आता है हमारा गीगाबाइट का मदरबोर्ड Z790 अल्ट्रा ड्यूरेबल मदरबोर्ड। थर्ड कंपोनेंट हम इसमें यूज कर रहे हैं कॉर्सर की वेंजेंस रैम 32GB DDR5 5600 मेगाहर्ट्ज इंटू 2। हमने इसमें 64GB रैम ऐड की है। उसके बाद हमारा कंपोनेंट्स आता है स्टोरेज में हमने इसमें दो वेरिएंट डाले हुए हैं, एक है SSD और एक है एंटरप्राइज हार्ड ड्राइव। WD की तरफ से आने वाली SN850 Gen 4 1TB SSD है एंड सीगेट की तरफ से आने वाला 4TB का 7200 RPM में एंटरप्राइज हार्ड ड्राइव। उसके बाद हमारा कंपोनेंट आता है ग्राफिक कार्ड। ये है ग्राफिक कार्ड एनवीडिया की तरफ से आने वाला RTX 4070 Ti 12GB DDR6, वन ऑफ द बेस्ट ग्राफिक कार्ड है जो आज की डेट में हम इसमें ये यूज कर रहे हैं। उसके बाद हमारा कंपोनेंट आता है डीप कूल का लिक्विड कूलर 360mm, जो हमारे इंटेल के प्रोसेसर के लिए हम ये यूज करने वाले हैं। इसमें पावर सप्लाई यूज हो रहा है 850 वाट का डीप कूल का 850 गोल्ड पावर सप्लाई 80+ गोल्ड। हमारी कैबिनेट हम इसमें यूज कर रहे हैं कॉर्सर की 4000D एयर फ्लो। उसके बाद हमारा लास्ट कंपोनेंट आता है मॉनिटर। ये है 25 इंच का 2K IPS LED मॉनिटर। ये 100% कलर कैलिब्रेटेड मॉनिटर है, हाइट एडजस्टेबल है एंड 3 ईयर वारंटी के साथ आता। ये सब प्रोडक्ट्स के हमारे डिटेल्स, फीचर्स एंड प्राइसिंग हमारे डिस्क्रिप्शन में एडेड रहेंगे एंड हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन पे एडेड रहेगा। अगर आपको भी ऐसा पीसी बिल्ड करना है तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर 9223202015 पे कॉन्टैक्ट कीजिए, जिससे हम आपके लिए भी ऐसा एक पीसी बिल्ड कर सकते हैं। थैंक यू।